इन्हें के चक्कर हो रहे कि एक दूसरे के लो ना ठूंगा मारने लग जाए एक दूसरे का कुछ टाइम ते। तो मैंने पीछे भी थोड़ा नमक वाला पानी इधर आया तो उससे ठीक हो गए थे, लेकिन मैंने 2-3 दिन नहीं इधर रहनी फिर अटका हुई काम हो गया। तो आज मैंने नमक इस एक ड्रिंकर में रला कर रख दिया। इसी ड्रिंकर ना यहाँ जितनी देर खुले रहेंगे तो बाहर रह जाएगा, नहीं तो अंदर रख देंगे। और बाकी नमक वाला पानी बढ़िया पीवा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है इस चीज़ में। और इससे नहीं किया जो लड़ने वाली या ठूंगा मारा नहीं एक दूसरे का, उससे ठीक हो जाए। स्ट्रेस सी मार का करा फिर इससे ठीक रहा, ठूंग ठांग नहीं मारते एक दूसरे का। बाकी सही है। हीरा बढ़िया डाला पानी, कोई दिक्कत नहीं रही। रख दी अंदारे एक बार, सारे पीगा गए बारी बारी सर, सारे आएगा। ये भी पी रहा है यहाँ से खड़े है देख।